बलगम और छाती आपकी जकड़ी हुई, बुरे हालात, बच्चे बड़े सारे, क्या क्या करें इसके लिए? देखिए, इसका जो असल इलाज है सबसे बड़ा वो है यखनी। ठीक है, जो अफोर्ड करते हैं आप, ठीक है। हड्डियों की यखनी लें, आप चिकन लें, आप बीफ की लें, आप किसी की भी लें, लेकिन हड्डियों की होनी चाहिए, किसी की भी हड्डियों की यखनी हो। आप यखनी सिर्फ 2 से 3 एक दिन में 2 से 3 कप ले लें, शाम तक इंशाल्लाह आप रिलैक्स हो जाएंगे। बलगम फट के निकल जाएगी। ओके। हाँ जी, ये बहुत आसान है। लेकिन उसके अलावा भी मैं आपको बताती हूँ, बड़ी इलायची होती है ना, बड़ी इलायची और जो लौंग का ऊपर वाला फूल होता है, बड़ी इलायची के चंद दाने, ठीक है, और जो लौंग का जो फूल होता है वो आपने तवे के ऊपर जला लेना उसको, ठीक है। जला के उसको और शहद में मिला के चाट लें, दिन में 3 4 5 बार, जितनी बार भी फिंगर के साथ चाट लें। इंशाल्लाह ये बलगमी खांसी का बेहतरीन इलाज है, बेहतरीन।